KFC चिकन की रेसिपी देखेंगे जो बहुत सीधी सादी है और बच्चों के लिए लजीज है। यहाँ मैदा, आटा, कॉर्नफ्लावर और कुछ नहीं यूज करते हैं। सिर्फ चिकन और थोड़ा सा मसाला और अंडा, ब्रेड क्रम्स, इतना ही चाहिए। और देखें कि कैसे बनाएंगे। क्या चीजें चाहिए? बोनलेस चिकन 100 ग्राम्स, अंडा एक फटा हुआ, दही नमक मिलाकर 1.5 स्पून लाल मिर्च, ब्रेड क्रम्स, जितना चाहिए उतना यूज कर सकते हैं। अब हम कुकिंग स्टार्ट करें। छोटी सी कढ़ाई लें और उसमें तेल डालें। वहां तक लाना। अब हम ये जो चिकन पीसेस हैं उसे दही में डालकर डुबो दें अच्छी तरह से। अगर आप चाहें तो इस पर स्लिट लगा कर सकते हैं, ऐसे छोटे छोटे शार्प बना सकते हैं चाकू से, और इसे ऐसे ही डुबाएं। अगर जब तेल गर्म हो जाता है तो इसे हम मीडियम फ्लेम में तल लेते हैं। दूसरा स्टेज, अंडे में मिर्च मिक्स कर देंगे, अच्छी तरह से फेंट लें। करने के बाद इसे अच्छी तरह से फेंट लें, अंडा मिक्स कर लें और बाद में तले हुए चिकन पीसेस इसमें डालें, भिगोकर क्रम्स में रोल करें। ऐसा रोल करने के बाद क्रम्स में रोल करने के बाद फिर से अंडे में भिगो दें। अंडे में भिगो दें और धीमी आंच पर तलें। पर सिर्फ आधा मिनट करें और उठा लें। KFC चिकन इज रेडी। अब अंडे में डुबोने के बाद इसे फिर से ब्रेड क्रम्स में रोल करके तलें। फिर से दूसरी पीस को इसमें डुबोकर फिर से उसे रोल करें। सिर्फ थोड़ा सा तलने दें। ज्यादा करने से अंडा जल जाएगा। फिर से रोल करें। ब्रेड क्रम्स में इसे अच्छी तरह से रोल कर लें। रोल करने के बाद फिर अंडे में डुबो दें। फिर ब्रेड क्रम्स में रोल करें और Now KFC chicken is ready. You can enjoy it with biryani and raita. Please subscribe it and comment on it. Thank you.